बापू, मुझे लोहे का नहीं सोने का ट्रैक्टर चाहिए रे। गांव में भौकाल जमाना है। सोने का ट्रैक्टर? तेरे बाप ने पीतल का लोटा भी खरीदा? बापू ने मना किया तो क्या हुआ, पहाड़ तोड़ के हीरा निकालूंगा रे। सोने का ट्रैक्टर तो आएगा ही। सेठ जी, ये लो पहाड़ का खजाना, इसके बदले मुझे ट्रक भरकर नोट दे दो रे। अरे बाप रे, इतने बड़े हीरे। हल्कू भाई, तुम तो आज ही अमीर बन गए। कैसा लग रहा है रे? असली सोना है। अब गांव में हल्कू की सवारी निकलेगी। सर, ये दुनिया का इकलौता सोने का ट्रैक्टर है, सिर्फ आपके लिए। हट जाओ रे, हल्कू आ गया। बापू देखो, तुम्हारा बेटा सोना लेके आया है। हल्कू ने साबित कर दिया, जिसके पास ताकत है उसके पास ही सोना है। जय हो हल्कू की। बेटा, मैं तो तुझे नाकारा समझता था, पर तूने तो मेरे घर को ही सोने का बना दिया रे। जुग जुग जियो मेरे लाल।